आप सभी छात्रों को राधा कृष्णा कंप्यूटर नवादा में स्वागत है। आप सभी को मैं आज ये बताना चाह रहा हूँ कि जो एसएससी सीएचएसएल 2019 के टीयर 3 टाइपिंग टेस्ट के लिए जो डेट अनाउंस की गई 3 नवंबर की, उस दिन जो टेस्ट लिया जाएगा उसके लिए बहुत सारे इंस्ट्रक्शन विभाग ने जारी कर दिया है, नोटिस भी दिया है और अब एडमिट कार्ड भी आना शुरू हो गया है। तो एडमिट कार्ड पर जो गाइडलाइंस दिए गए, इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, उसे मैं थोड़ा सा क्लियर करना चाह रहा हूँ कि बहुत सारा स्टूडेंट को कुछ कन्फ्यूजन है, जो मैं चाहता हूँ कि लाइन बाय लाइन उनका डाउट को क्लियर कर दूँ। ठीक है, तो सबसे पहले तो जो टाइपिंग के लिए जो निर्देश दिया गया है, हिंदी और अंग्रेजी दोनों जो लेआउट होंगे उसके लिए, तो उम्मीदवार को पहला की सलाह दिया गया है कि आपको अपात्रता, त्रुटि और समय की हानि से बचने के लिए दिए गए निर्देश को ध्यान से पढ़ें। तो निर्देश को तो सबको पढ़ना होगा और उसके हिसाब से ही हम लोग को काम करना होगा। और जब हम उसे पढ़ लेंगे तो वहाँ पर एक चेक बॉक्स का आपको ऑप्शन होगा जिसको आपको क्लिक करना है। ठीक है, तभी आपको वो आगे करने देगा। ये एकदम क्लियर लिखता है कि आफ्टर रीडिंग द इंस्ट्रक्शन केयरफुली क्लिक ऑन द चेक बॉक्स टू प्रोसीड, कि आपको उस चेक बॉक्स पर क्लिक करना है। यहाँ ये क्लियर है कि आपको इंस्ट्रक्शन के बाद एक चेक बॉक्स रहेगा, वहाँ आपको क्लियर करना है कि आपको प्रोसीड करना है आगे के लिए। ये पहला पॉइंट है जिसे आपको नोट करना है, चेक बॉक्स। ठीक है, उसके बाद आएगा अभ्यर्थी को प्रदर्शित टाइपिंग टेस्ट को डेस्कटॉप कंप्यूटर पर अंग्रेजी या हिंदी में टाइप करना है। मतलब कि आपको जो टेस्ट मिलेगा, जो आपने लैंग्वेज सेलेक्ट किया है उसके हिसाब से आपको टेस्ट देना है। ठीक है, अगर आपने हिंदी दिया तो आपको हिंदी के हिसाब से टेस्ट करना होगा, अगर आपने इंग्लिश सेलेक्ट किया तो आपको इंग्लिश का जो टेस्ट है उसको कवर करना है। ठीक है, उम्मीदवार को सिस्टम में लॉगिन करने के बाद 10 मिनट का मॉक टाइपिंग टेस्ट शुरू करना होगा। आपको जो टाइम मिलेगा उसमें सबसे पहला है आपको 10 मिनट का मॉक टाइपिंग मिलेगा। मॉक टाइपिंग में क्या है कि आपको कुछ पैसेज दिए जाएंगे जिसे आपको टाइप करके कीबोर्ड कुंजी ऑपरेशन की जांच करेगा। मॉक टेस्ट के बाद 5 मिनट का ब्रेक टाइम होता है। तो जो 10 मिनट आपको टाइम मिलेंगे उस दौरान आप मॉक टेस्ट में अपने कीबोर्ड को फुल्ली चेक कर लें। पैसेज मारना उतना ज़रूरी नहीं है जितना कि आपको कीबोर्ड अपना चेक करना ज़रूरी है। तो इसलिए सभी को मैं ये गाइडलाइंस देता हूँ, ये बताता हूँ कि आप A to Z का जो सेंटेंस है द क्विक ब्राउन फॉक्स वाला, उसे आप ट्राई कर लें, या ABCD वाला A से लेकर Z तक टाइप कर लें, देख लें कि कौन से की दब रहा है कौन सा नहीं दब रहा है। अगर कीबोर्ड में ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप इसे इंडिलेटर को बोल करके चेंज करवा सकते हैं। ठीक है, कि भैया मेरा ये कीबोर्ड में ये प्रॉब्लम है, इसे चेंज कर दिया। अगर वहाँ कीबोर्ड अवेलेबल होगा तो वो ज़रूर चेंज करेंगे। इसलिए जो भी आपको करना है मॉक टेस्ट के पहले, टेस्ट स्टार्ट हो जाने के बाद आपको कुछ भी करने में बहुत परेशानी होगी, आपको सपोर्ट नहीं मिलेगा। मॉक टेस्ट के दौरान ही आपको सारा काम करना है। ठीक है, मॉक टेस्ट के बाद आपको 5 मिनट का ब्रेक टाइम होगा। यदि किसी अभ्यर्थी को सिस्टम कुंजी काम नहीं कर रही है, मतलब कि आपका कीबोर्ड काम नहीं कर रहा है, तो इस ब्रेक टाइम के दौरान उन्हें पर्यवेक्षक को बोलना होगा, रिपोर्ट करना होगा कि सर मेरा ये कीबोर्ड में प्रॉब्लम है, इसे थोड़ा सा आप देख लीजिए सर। तो वो क्या है कि आपको सपोर्ट करेंगे और प्रयास कीजिएगा, अच्छा से बोलिएगा तो आपको अच्छा से बिहेव भी मिलेगा, वहाँ पर व्यवहार भी आपका अच्छा होगा, तो वो सपोर्ट भी अच्छा करते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी एग्जामिनेशन सेंटर में। इसलिए अपना बिहेवियर बहुत ही अच्छा से बात कीजिए, क्योंकि जब एग्ज़ाम होता है कीबोर्ड में कुछ समस्याएं होती हैं तो आप क्या है उस समय नर्वस होकर अकबका जाते हैं, हो सकता है आप चिल्ला के बोलिएगा कि, तो फिर ऐसा क्या उस पर गलत प्रभाव पड़ता है, वो आपको सपोर्ट अच्छा से नहीं करेगा। तो इसलिए आपको थोड़ा सा अच्छे ढंग से अगले से बात करना है कि सर मेरे कीबोर्ड में ये प्रॉब्लम है, अगर हो सके तो सर मेरा काइंडली चेंज कर दीजिए। ठीक है, ये काम आपको करना है एक्चुअल टेस्ट के पहले। जो मॉक टेस्ट के बाद जो 5 मिनट ब्रेक ड्यूरेशन है, आपको उस दौरान अपने को रेडी कर लेना है। ठीक है, उसके बाद फिर आपका मॉक 5 मिनट जो ब्रेक ड्यूरेशन रहेगा उसका आपका एक्चुअल टेस्ट शुरू हो जाएगा, वो ऑटो स्टार्ट होगा, इसलिए उसे ध्यान देना है। टाइपिंग टेस्ट जो है चौथा पॉइंट, ये आपका या तो हिंदी या अंग्रेजी, तो वो आप जो चयन किए हुए होंगे वो आपको मिलेगा। ठीक है, नॉर्मली जो टाइप सभी लोग करते हैं उनको 10 मिनट का समय मिलता है, 15 मिनट का समय मिलेगा BSCP और योग्य PWD उम्मीदवारों के लिए। तो ये लोग जो हैं इन्हें भी क्या है कि सपोर्ट दिया गया है, पहले ही एक लेटर दिया गया था कि आप लोग सभी अगर कोई चाहते हैं कि हाँ हमें कोई छूट है या कुछ हमको प्रेफरेंस चाहिए, तो उन्हें एक फॉर्म दिया गया था साइट पर, उसे भरकर पहले भेजना पड़ेगा तभी आपको वो अलाउ करेंगे। ठीक है, उसके बाद है 6 नंबर पॉइंट कि कैंडिडेट विल हैव टू सेलेक्ट द कीबोर्ड लेआउट बिफोर स्टार्टिंग ऑफ देयर टेस्ट, हाउएवर कीबोर्ड लेआउट कैन ऑल्सो बी चेंज ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन। उम्मीदवार को टेस्ट शुरुआत करने से पहले कीबोर्ड लेआउट का चयन करना होगा, साथ ही परीक्षा के दौरान कीबोर्ड लेआउट को बदला जा सकता है। ठीक है, तो आपको अपना कीबोर्ड लेआउट को चयन कर लेना है। कि उसके बाद है कि कीबोर्ड लेआउट चयन प्लान को कंप्यूटर स्क्रीन के किनारे पर ले जा सकते, मतलब कि उसमें क्या है ना कि वो चारों तरफ से एक बॉक्स टाइप का रहेगा जिसे कि आप माउस से स्क्रॉल करके
दाएं बाएं कहीं भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए आप उसे स्क्रीन से थोड़ा सा साइड कर दीजिएगा कि जिससे कि आपको टाइपिंग करने के दौरान कोई परेशानी नहीं हो। 8वां नंबर में क्लियर लिखा है कि कीबोर्ड लेआउट चयन फलक की कीबोर्ड लेआउट फलक पर दिए गए मूव बटन, उस पर एक मूव बटन होगा जो मैं बता रहा था, एक घेरा टाइप का लगा रहता है, उस पर क्लिक करके माउस की सहायता से उसे पकड़कर कहीं भी आप हटा सकते हैं, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। 9वां नंबर है कि पूर्ण परीक्षा के अंत में, कि जब आपका पूरा परीक्षा हो जाएगा तो अंतिम में 3 मिनट की अवधि के साथ एक अनिवार्य प्रश्न वाला एक स्व सत्यापन होगा। उम्मीदवार को यह सुनिश्चित करना होगा परीक्षा हॉल छोड़ने से पहले कि उन्होंने सत्यापन की प्रक्रिया पूरी कर ली है। ऐसा न करने की स्थिति में उनकी उम्मीदवारी रद्द की जा सकती है। मतलब कि आपको एक 3 मिनट का टेस्ट होगा, वो क्लियर है कि सेल्फ वेरिफिकेशन सेक्शन कंसिस्टिंग ऑफ 1 मैंडेटरी क्वेश्चन विद ड्यूरेशन ऑफ 3 मिनट्स एट द एंड ऑफ कंप्लीट एग्जाम, कैंडिडेट विल हैव टू इंश्योर दैट दे हैव कंप्लीटेड वेरिफिकेशन प्रोसेस बिफोर लिविंग द एग्जामिनेशन। मतलब कि आपको एग्जामिनेशन हॉल छोड़ने के पहले इस चीज़ को क्लियर करना है, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आगे इसे ध्यान देंगे। उसके बाद 10वां नंबर है कि जो दृष्टिबाधित और सेरेब्रल पॉलिसी से प्रभावित लोग हैं या पीडब्ल्यूडी उम्मीदवार हैं जिन्होंने अपने आवेदन पत्र में ये क्लियर किया है, उन्हें लाभ की परीक्षा सूचना के अनुबंध के 1 के अनुसार प्रमाण पत्र को प्रस्तुत करना आवश्यक है। आपको वहाँ पर अपना एनेक्सर 1 के तहत वो फॉर्मेट उपलब्ध कराने पड़ेंगे, ठीक है। उम्मीदवार को जो आपने स्वयं के स्क्राइब के लिए चयन कर रहे हैं, परीक्षा प्रवेश करने वाले उम्मीदवार की योग्यता से एक स्तर नीचे से स्क्राइब की योग्यता होनी चाहिए। ऐसे उम्मीदवारों को परीक्षा की सूचना के अनुबंध 2 में परफॉर्मा के स्वयं के पैराग्राफ को आवश्यक करना होगा, ठीक है। ये क्लियर है कि कैंडिडेट ऑप्शन फॉर ऑन स्क्राइब द क्वालिफिकेशन ऑफ द स्क्राइब शुड बी 1 स्टेप बिलो द क्वालिफिकेशन ऑफ द स्टूडेंट टेकिंग the examination. Such candidates shall be required to submit details of on scribe in performa annexure 2 of notice of examination. In addition, the scribe has to produce a valid ID proof as per as given para 3 in original. A photocopy of the ID proof of the scribe signed the candidate as well as the scribe is required to submit it along with the performa annexure 2. और जो उसका annexure 2 का फॉर्मेट है उसे आपको उसके हिसाब से सबमिट करना होगा। उसके बाद एक है कि पीडब्ल्यूडी उम्मीदवार यदि स्वयं का स्क्राइब लाता है तो वह इस परीक्षा के अभ्यर्थी नहीं होना चाहिए, अन्यथा दोनों उम्मीदवारों की उम्मीदवारी, मतलब कि अगर आप कोई साथ में अपना लेके जा रहे हैं तो वो उस एग्ज़ाम का स्टूडेंट नहीं होना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा, नहीं तो आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। ओके। कैंडिडेट कैन अपीयर, 13 नंबर, कैंडिडेट अपीयर इंग्लिश टाइपिंग शुड चूज द टाइपिंग टेस्ट कीबोर्ड लेआउट एज इंग्लिश यूएस ओनली, कि जो आप अंग्रेजी की टाइपिंग टेस्ट देना चाह रहे हैं तो आपको इंग्लिश यूएस चूज करना होगा, ठीक है। इंग्लिश यूएस को आपको चूज करके अपना टाइपिंग टेस्ट को स्टार्ट करना होगा। कैंडिडेट अपीयरिंग फॉर हिंदी टाइपिंग शुड ऑल्सो चूज द टाइपिंग टेस्ट कीबोर्ड लेआउट एज हिंदी स्क्रिप्ट, हिंदी कृतिदेव, हिंदी रेमेंटन गेल या हिंदी रेमेंटन सीबीआई। मतलब कि ये एक 4-5 प्रकार के फॉर्मेट है हिंदी के लिए, वो आपको क्लिक कीजिएगा तभी आपको वहाँ पे हिंदी टाइपिंग होगा, ये ध्यान रखना है। जो हिंदी का टाइपिंग करना है उन्हें हिंदी लेआउट सेलेक्ट करना है, जिन्हें इंग्लिश का टाइपिंग करना है उन्हें इंग्लिश लेआउट सेलेक्ट करना है। ये नहीं कि हम इंग्लिश का टाइपिंग दे रहे हैं और हिंदी का लेआउट सेलेक्ट कर लिए तो आपका टाइपिंग वहाँ पे गड़बड़ होगा, आपका सही चीज़ सेलेक्ट नहीं हुआ तो वो फॉन्ट कुछ और आ जाएगा। ये एग्जामिनेशन में ऐसा होता है बहुत सारे लड़कों के साथ, और वो क्या उस समय बकाने लगते हैं और चिल्लाते कि सर मेरा तो टाइप ही नहीं हो रहा, उल्टा पुल्टा आ रहा है। तो इसलिए आपको खुद से ध्यान देना होगा कि कीबोर्ड लेआउट आपका सही होना चाहिए। इंग्लिश में है तो इंग्लिश यूएस, हिंदी के हैं तो आपको हिंदी का सिलेक्ट करना होगा। 4 प्रकार का फॉन्ट है उसे आप देखिएगा। 15वां नंबर पॉइंट है कि परीक्षा के समय विशेष कुंजी या ऐसी कुंजी का उपयोग ना करें जो प्रदर्शित पाठ में दिए गए शब्दों के टाइपिंग के लिए आवश्यक नहीं है। प्रदर्शित पाठ को छोड़कर कोई विशेष वर्ण प्रतीक ना लिखें। मतलब कि डू नॉट यूज स्पेशल की और एनी की एट द टाइम ऑफ द एग्जामिनेशन, मतलब आपको कोई भी स्पेशल की यूज नहीं करना है। विच इज़ नॉट नेसेसरी फॉर द टाइपिंग ऑफ द वर्ड्स गिवन इन द डिस्प्ले टेक्स्ट, कि अगर कोई ज़रूरत नहीं है, कोई नहीं ज़रूरत है तो आप उसे नहीं टाइप करेंगे, ठीक है। डू नॉट टाइप एनी स्पेशल कैरेक्टर सिम्बल्स एक्सेप्ट दोज मेंशन इन द डिस्प्ले टेक्स्ट, मतलब कि आपको सिर्फ जो टेक्स्ट वहाँ डिस्प्ले कर रहे हैं बस वही टाइप करना है। नो एनी स्पेशल कैरेक्टर, आपको कोई भी अल्ट का की का प्रयोग नहीं करना है। स्पेशल कैरेक्टर जितने भी हैं वो अल्ट के थ्रू आते हैं, ठीक है। उसके बाद है कि टाइप द वर्ड्स मेंशन इन द डिस्प्ले टेक्स्ट विदाउट एनी एरर्स। कैंडिडेट कैन यूज बैकस्पेस की टू करेक्ट एनी इनकरेक्ट वर्ड एंड एरो की टू कैन बी यूज्ड रीच आउट टू एनी पर्टिकुलर वर्ड विथ द टाइप टेक्स्ट। मतलब कि आप जो टाइप कर रहे हैं टाइपिंग के दौरान वर्ड मेंशन जो है डिस्प्ले कर रहे हैं उसमें अगर कोई भी एरर है आपको उसको विदाउट एरर करना है। तो विदाउट एरर करने के लिए आपको एडिटिंग टूलबार का यूज करना होगा। एडिटिंग टूलबार जिसे हम लोग बैकस्पेस की बोलते हैं, ठीक है।
तो बैकस्पेस की को आपको या तो एरो के थ्रू ले जा सकते हैं या आप पर्टिकुलर उसे आप माउस के थ्रू भी कवर कर सकते हैं, ठीक है, कोई डाउट नहीं है। उसके बाद 17वां पॉइंट है कि बी पेशेंस ड्यूरिंग एग्जामिनेशन एंड कीप कैल्म, यू कैन कॉन्टेक्ट द इन्विजिलेटर फॉर एनी प्रॉब्लम। कि अगर परीक्षा के दौरान आपको कुछ ऐसी समस्याएं होती हैं जैसे कि कीबोर्ड का समस्या, ठीक है, तो कीबोर्ड का समस्या आपको मॉक टाइपिंग के दौरान ही ठीक करना होगा, क्योंकि वो बाद में नहीं सुनेगा। मशीन की ऑटोमेटिक, अगर मशीन आपका डायरेक्ट शटडाउन हो गया तो वो सुनेगा, पावर में कोई अगर बाधा हुआ तब भी आपको वो सुनेगा। ब्राउज़र क्रैश पर उतना ध्यान नहीं देता है वो लोग, ठीक है। और एक है आर्टिफिशियल एक्सपायरिंग सेशन, एक हुआ कि आपका शुरू किया और तुरंत ही सेशन समाप्त हो गया, वैसे ही वो आपको सपोर्ट करेगा। तो ए वाले में उतना सपोर्ट नहीं करेगा, पर बी सी डी भी कर सकता है, पर डी भी जल्दी प्रॉब्लम होता नहीं है। बी सी ई ये 3 अगर प्रॉब्लम होंगे तो आपको इन्विजिलेटर को तुरंत बुलाना होगा और उन्हें बताना होगा कि सर ये देखिए मेरा सिस्टम ऐसा प्रॉब्लम हो गया, इसलिए इसे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद है कि यदि आप शांति भंग करते हैं या परीक्षा में किसी को बाधा उत्पन्न करते हैं या गलत तरीके अपनाते हैं तब भी आपकी उम्मीदवारी रद्द की जाएगी। योर कैंडिडेचर कैन बी रिवॉक्ड इफ़ यू डिस्टर्ब द प्लेस इन सम ऑफ वे इन एग्जामिनेशन और अडेप्ट रॉन्ग मेथड, कि अगर आप कोई रॉन्ग मेथड यूज़ कर रहे हैं तब भी आपका कैंडिडेचर ख़त्म कर दिया जाएगा। उसके बाद एक है क्लॉक हैज़ बीन इंस्टॉल ऑन द सर्वर सो द रिमेनिंग टाइम ऑफ द एग्जाम एक्सपायरी विल बी डिस्प्ले इन द काउंटडाउन टाइमर एट द टॉप राइट ऑफ कॉर्नर ऑफ योर कंप्यूटर स्क्रीन। मतलब कि जब आप टेस्ट स्टार्ट करेंगे ना तो आपका एक टाइमर लगा हुआ है जो कि वो काउंट करते रहता है आपका सेकेंड टाइम, वो जैसे ही समाप्त होगा आपका टेस्ट खत्म हो जाएगा। ये क्लियर है। 20 नंबर के दिए गए समय के अनुसार टाइपिंग टेस्ट निर्धारित समय पर स्वतः सबमिट हो जाएगा। आपका जो टाइम मिला है 10 मिनट का, वो जैसे ही 10 मिनट होगा वो ऑटोमेटिक सबमिट होगा, ठीक है। उसके बाद 21 नंबर क्वेश्चन है कि पॉइंट है कि उम्मीदवार को परीक्षा समाप्त होने तक परीक्षा हॉल छोड़ने की अनुमति नहीं दी जाएगी। मतलब जब तक इन्विजिलेटर नहीं बोलेंगे आपको हॉल छोड़ना नहीं है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। 22 नंबर है अभ्यर्थियों को अपनी परीक्षा स्वयं सत्यापन परीक्षण पूरा करने के पश्चात हॉल को शांतिपूर्वक छोड़े, उन्हें बाहर जाते समय प्रवेश पत्र दिखाने के लिए कहा जाएगा, ओके। फिर है दिए गए टेस्ट को टाइप करने के लिए आवश्यक कुंजियों के अलावा किसी अन्य कुंजी, मतलब कि डू नॉट यूज एनी अदर की और कम्बिनेशन अपार्ट फ्रॉम दोज दैट इज रिक्वायर्ड टू टाइप द गिवन टेक्स्ट। मतलब कि आपको कोई एक्स्ट्रा यूज नहीं करना है, जो टेक्स्ट पैसेज मिले हैं, जो मैटर वहाँ डिस्प्ले कर रहा है उसी को आप यूज़ करेंगे, उसके अलावा कोई भी एक्स्ट्रा कैरेक्टर की नहीं यूज़ कीजिएगा, ठीक है। डोंट इंटर एनी स्पेशल की कैरेक्टर सिम्बल्स अदर देन मेंशन इन द प्रोवाइड टेक्स्ट। मतलब कि आपको जो टेक्स्ट प्रोवाइड किए गए हैं, जो आपका फर्स्ट स्क्रीन में ऊपर दिख रहा होगा, उसके अलावा कुछ भी आप एडिशनल नहीं कीजिएगा, ठीक है। दिस कुड स्किप वर्ड लीड्स ऑफ द टाइपिंग एरर कुड बी इवैल्यूएटेड एज अ टाइपिंग मिस्टेक। अगर आप कोई वर्ड को स्किप करते हैं या टाइपिंग एरर करते हैं या इवैल्यूएटेड करते हैं टाइपिंग मिस्टेक में तो आपका वो एरर काउंट होगा, ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा। उसके बाद है 25 नंबर की किसी भी कारण से भाषा की इनपुट के बीच टॉगल ना करें, कि डू नॉट टॉगल लैंग्वेज कीवर्ड इनपुट फॉर एनी रीजन। मतलब कि आपको लैंग्वेज जो वहाँ पे सेलेक्ट कर लिया उसे आप चेंज नहीं करते रहिए, आपको फिर परेशानी होगी। टेस्ट सबमिट हो जाने पर साइलेंस प्रदर्शित होने पर जो आपको रिजल्ट आते हैं वहाँ पे बैक स्पेस या कोई भी की नहीं दबाइएगा। जब आपका टेस्ट सबमिट होता है किसी भी की में बैक बटन का प्रयोग नहीं करना है, बैक स्पेस का प्रयोग नहीं करना है, ठीक है, ये एकदम ध्यान रखिएगा। जब रिजल्ट आ रहा है उसको आने दीजिए, जैसे ही सबमिट हो गया आपको हाथ हटा लेना है, वो जो सामने डिस्प्ले करेगा वो आपके लिए वैल्यूबल है, ठीक है। उसके बाद आइए एक फॉर्म है कोविड डिक्लेरेशन फॉर्म, इसे आपको भरना है और वहाँ पे एग्जामिनेशन हॉल में जाके देना है, ठीक है। ये क्लियर डिक्लेयर हैव बीन टेस्टेड पॉजिटिव फॉर कोरोना, मतलब कि आपको कोविड पॉजिटिव का एक टेस्ट करा लेना है और ये फॉर्म भर करके वहाँ पे जमा करना है, ठीक है। ये तो हुआ कि जो कि मैंने एडमिट कार्ड में जो आपको नोटिस आया था उसके बारे में बताया, ठीक है। एक है जो कि एडमिट कार्ड आने के पहले की नोटिस आया है, जो कि ये क्लियर है। यहाँ पर ये इंस्ट्रक्शन आया है कि आपको जो टाइपिंग मिलेंगे वो 1750 की के होंगे, ठीक है, कि फॉर टाइपिंग टेस्ट ए मास्टर टेक्स्ट पैसेज ऑफ अबाउट 1750 की डिप्रेशन इन इंग्लिश 1500 वर्ड्स इन हिंदी विल बी डिस्प्लेड ऑन द स्क्रीन। कि मतलब आपके स्क्रीन पर 1750 की ही डिप्रेशन के मतलब पैसेज दिखेंगे, ठीक है। कैंडिडेट कैन ओनली टाइप द इक्विवेलेंट नंबर ऑफ वर्ड्स, की आपको इक्विवेलेंट नंबर ऑफ वर्ड्स ही टाइप करने हैं इन द मास्टर, मतलब कि जो आपको मास्टर टेक्स्ट पैसेज में मिले हैं वही आपको टाइप करना है, उसके अलावा कोई भी नहीं, ठीक है। तीसरा है कम्बिनेशन ऑफ अल्फा न्यूमेरिक की फॉलोड बाय द स्पेस इज टर्म एज वन वर्ड, ठीक है। तो जो भी अल्फा न्यूमेरिक की वगैरह होंगे वो आपको स्पेस के थ्रू एक वर्ड में काउंट होगा। आफ्टर टाइपिंग गिवन नंबर ऑफ वर्ड्स इन द मास्टर टेक्स्ट पैसेज द स्पेस बार विल
विल नॉट अलाउ फर्दर टाइप ऑफ एडिशनल वर्ड्स, कि आप जैसे ही स्पेस दे दिए आप एडिशनल वर्ड नहीं टाइप कर सकते। फॉर एग्जाम्पल, इफ देयर आर 500 in the master text passage, candidate can type only 500 words and after the space bar will not allowed the candidate to type any additional, मतलब कि आपका जो वहाँ पे 1750 की कैरेक्टर है, ठीक है, वहाँ पर अगर वो 290 वर्ड में काउंट हो रहे हैं बीच स्पेस, तो 290 ही आपको टाइप होंगे, उसके अलावा नहीं होंगे। तो अगर आपके टाइपिंग करने के दौरान एडिशनल वर्ड अगर टाइप हो जाते हैं तो आपका जो एक्चुअल पैसेज मिला है वो टाइप नहीं हो पाएगा, ठीक है। इसलिए इसको आप ध्यान दीजिएगा कि अगर कहीं पे कोई एडिशनल होता है तो उसे आप बैक स्पेस की के थ्रू जा करके एडिट करके उसे मिटाइए और अपने पैसेज को पूरा कीजिए, ठीक है। इन केस कैंडिडेट टाइप एडिशनल वर्ड और रॉन्ग वर्ड, देयर बी एग्जॉस्टिंग इन द अलाउड नंबर ऑफ वर्ड्स बिफोर कंप्लीटिंग द मास्टर टेस्ट। वो क्लियर लिख रहा है कि अगर आप एडिशनल कर लिए हैं या रॉन्ग कर लिए हैं तो आपको क्या है कि वो पूरा नहीं करने देगा पैसेज। then they may use arrow key, backspace key to correct wrongly typed word or remove additional typed word before proceeding to complete the master। मतलब कि आपको अगर टाइम बच रहा है तो उसे पहले पूरा चेक कर लीजिए, अपने आप को मिला लीजिए, तभी आप उसको ओके कीजिए, ठीक है। कैंडिडेट मे नोट द प्रिंट आउट ऑफ द टाइप टेस्ट विल नॉट बी टेकन आफ्टर द स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट, ठीक है। कैंडिडेट फॉर इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट आर एडवाइज टू चूज इंग्लिश यूएस। अगर आप इंग्लिश कर रहे हैं तो आपको इंग्लिश यूएस चूज करना है, जो हिंदी कर रहे हैं उन्हें हिंदी टाइपिंग का लेआउट यूज करना है, ठीक है। ये डेमो वीडियो फॉर द, ये तो डेमो वीडियो एक दिया गया है साइट पर, उसे आप देख करके अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कैसे टेस्ट वो लेगा, ठीक है। ऑल इज अवेलेबल कैंडिडेट रिक्वायरिंग एक्स्ट्रा टाइम हैव बीन अलॉटेड इन द ऑल द शिफ्ट, ठीक है। आपको टाइम एक्स्ट्रा मिलेगा, उसके हिसाब से आपको काम करना है। वो पहले बुलाएगा, बैठाएगा, सारा प्रोसेस करेगा, तब जाके आपका टेस्ट होगा, ठीक है। तो इसमें अगर कोई भी और डाउट है तो आप हमारे वीडियो जो मैं इसे यूट्यूब पे शेयर करूंगा उसे आप वहाँ पे कोई भी अपना कमेंट दे सकते हैं, जिसका मैं बाद में आपको जवाब ज़रूर दूंगा। और किसी भी तरह का कोई डाउट हो तो आप निसंकोच हमसे संपर्क कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।